मार डालूंगी। दीदी क्या हरकत है, पागल हो गई हो क्या? हाँ हाँ पागल हो गई हूँ। पैसों का लालच देकर तूने मेरा दिमाग खराब कर दिया। तू जाती है। हाथ रोक ले वरना तोड़ के रख दूंगी। जितना मैं बर्दाश्त करती हूँ उतना ही तो सर पे चढ़ जाती है। क्या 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 बर्दाश्त तू कर रही है या मैं कर रही हूँ? मैंने तेरा उंगली क्या पकड़ाई, तूने तो पूरा हाथ ही पकड़ लिया। मेरे पति को मुझे जीना चाहिए। ना कैसा, वो मेरे भी पति है। अरे जा जा, मैंने इजाजत दी इसलिए तुझसे शादी की। अरे इजाजत कैसी, रुपया लिए है नगद और फिर बेचा है तूने। अरे पापा